ये देखिए डंपर पे हैवी, हम लोग का ड्राइवर साहब पे हैवी है, टाइट दे रहे हैं अभी। देखिए जैसे लग रहा है कि लिभारे तुरंत देंगे। टाइट থেকে মানুহজনে হেভি আছে দেই ৰাইজ। ভালকৈ চাব, কমেণ্ট শ্বেয়াৰ কৰিব, ছাবস্ক্ৰাইব কৰিব। ये देखिए टायर का अवस्था नहीं सूखा निकला हुआ है। ये अवस्था में भी टायर चल रहा है गाड़ी का। ड्राइवर बोले कि वो बियर खाएंगे तो फट जाएंगे दो ड्राइवर बियर पी पी के। ये है छोटा हाथी, छोटा एलिफेंट।